माशाल्लाह, खाओ जी खाओ खाओ। इनको जी मैंने खाना अभी डाल दिया। अभी इनको एक पानी का डब्बा भर के रखते हैं, पानी इनका ख़त्म हो गया है। वाह वाह, गंजे मुर्गे ने भी भांग दे दी थी। इनकी लड़ाई तो देखो, ये कैसे लड़ रहे हैं आपस में। इतना हमला कर देते हैं ना एक दूसरे के ऊपर। तो जी मैंने इनको खाना दे दिया। अभी जो है ना इनका एक पानी का डब्बा भर के रखते हैं। ये थोड़ा सा पानी घर में रखेंगे क्योंकि अभी शाम है, ये फिर इनको नज़ला वगैरह ना हो जाए, बुखार, इसलिए। माशाल्लाह जी माशाल्लाह। तो जी देखिए, मैंने जो एक डब्बा है वो पानी का थोड़ा सा भर के रख दिया है क्योंकि अभी मगरिब होने वाली है। अभी ये सीधा जाकर रूम में बैठेंगी, अभी थोड़ा सा पानी पिएंगी। वो गर्म पानी में लेके आया है, वो गर्म पानी पी के फिर अंदर गुरफे में जाएंगी। माशाल्लाह।